क्या खोले हम. पार्ट थ्री. डिड यू एंजॉय मस्ती? डिड यू एंजॉय क्या खोले हम? Have you liked the trailer? Namaste. Have you seen it? Louder. Okay, cool. Before we go on to the trailer, I would like to ask you guys something. All right. This is a super hit franchise. What's new about Kya Kule Hum 3? What's new about Kya Kule Hum 3? Well, first of all, good evening. How are you guys doing? You guys cool? Yeah. Okay, this is the new cool, by the way. So do this. Are you guys cool? Yeah. No, you guys are awesome. The new part is that we have the grand masti boy with us in Kya Kule Hum 3. Thank you. So what's new is that we're both crazy characters, and as people have seen the trailer, we're playing adult movie stars, which we're slightly scared of. But yeah, it's a crazy mad comedy. It's pushed all boundaries, and we've done some crazy things, some really funny things in the film. So yeah, we're quite excited. It's the first porn com in this country. The first porn com. Acha porn com isliye kyunki comedy to hai hi, adult comedy to hai hi, lekin pehli baar, can I speak in Hindi? Lekin pehli baar porn industry ko lekar, matlab in ladkon ke sath kya hota hai. अच्छा, आपके टीचर्स हैं यहाँ पर? Oh my God, टीचर्स, गुड इवनिंग. एक्चुअली हम एक बहुत साफ सुथरी संस्कार वाली पिक्चर बना रहे हैं. जाते नहीं है, फंस जाते हैं फॉरन इंडस्ट्री में, और वहाँ उनके साथ मतलब क्या होता है, कैसे उनकी फैमिली वहाँ पहुँच जाती है, और फैमिली जब फॉरन इंडस्ट्री वाली एक दूसरी फैमिली के साथ मिल जाती तो क्या कॉमेडी होता है उसके बाद, वो आपको इस फिल्म में दिखाई देगा. सो इट्स अ फिल्म फॉर ऑल एज ग्रुप. इट्स एन अडल्ट फिल्म, बट डेफिनेटली पीपल फ्रॉम ऑल एज ग्रुप्स विल लाइक इट. एंड प्लीज 22 जैन को जाकर देखिए. अगर आपको क्या कूल वन क्या कूल टू पसंद आई, ग्रैंड मस्ती बस्ती पसंद आई, तो ये आपको त्रिकोण तरीके से पसंद आएगी. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. इसके अलावा टी शर्ट भी है, तो किसी को एम्बैरेस नहीं करना चाहते. But we do have something special on the set. We have a very big surprise, which I think you should. And we have an artist with us, a star who's become a part of this film because of this song, and she's done as usual a wonderful job, and I can keep praising her. She's the very very special, the very very talented and amazing. Yes, and I don't think we require any more information. Okay, call her on stage right now. Oh, of course, you do that part. It's your one. Yes, only go on, come. Very cool. A huge round of applause for Go On Come Crescendo 2015. Thank you, boys. Itna pyara introduction liya. Aap log sach mein bahut cool ho. Hi, guys. It's so lovely being here, all you fantastic teachers, and what an amazing crowd. अभी तुषार और आफ्ताब कह रहे थे कि मैंने एक स्पेशल अपीयरेंस किया है ये फिल्म में, तो वो किस गाने में है, और कैन आई टेल यू इट्स फैंटास्टिक. इट्स बीन सांग बाय कनिका कपूर. Since you've come in Crescendo 2015, I take the
privilege to ask, how was it working with our two cool boys on the sets? पहली बात तो तुषार आफ्ताब इतने बड़े स्टार्स हैं लेकिन ऑन सेट इतना मज़ा आया इनके साथ काम करके एंड दे आर सो सो प्रोफेशनल एंड आई थिंक इट वाज सच अ फन सॉन्ग वी हैड अ ब्लास्ट राइट गाइस वी वर आई थिंक लर्निंग हाउ टू रैप आफ्टर डे वी वर लर्निंग दिस 10 मिनट रैप जो है इस गाने में इट्स ट्रू एंड आई कुड सी आफ्ताब एंड तुषार गेटिंग सो सीरियस एंड एंड आई एम लाइक वाओ दे आर सो सीरियस एक-एक वर्ड दे एक्चुअली पिक अप एंड गुड जॉब बॉयज गुड जॉब एंड आई कांट वेट फॉर ऑल ऑफ यू टू सी द वीडियो इट्स गोना बी रिलीजिंग वेरी वेरी सून आई थिंक ऑन मंडे यस वेरी सून मंडे वॉच दिस सॉन्ग ऑन टीवी एंड ऑन न्यू इयर्स आई एम श्योर यू विल बी डांसिंग टू दिस सॉन्ग आई हैव 100% गारंटी स्टार्ट विद क्रिसमस दिस इज क्रिसमस सॉन्ग Okay, why don't you guys sing? जो भी याद आता है आपको प्लीज गाइए हुक लाइन हमारे साथ गाइए ओके ओए होए जवानी ले डूबी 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 क्या बात है सुपर Thank you so much. We would want you all to just go up and ahead for our media photo op, and for our lovely audience who are actually standing with their hands, eyes, taking photos from their phones. Let's take a quick photo op for Tushar Kapoor, Gohar Khan, and Aftab Shiftasani coming in. Kya cool hai hum? Three releasing 22nd of January 2016. बिगनिंग ऑफ द ईयर एंड योर फिल्म इज रिलीजिंग तो थोड़ा यू पीपल लुक फॉरवर्ड टू द फिल्म व्हिच आर द अर्लियर एक्चुअली ईयर यू नो आई थिंक टू बी ऑनेस्ट मुझे लगता है कि पीपल लुक फॉरवर्ड टू फिल्म्स दैट दे आर एक्साइटेड टू सी जो प्रोमोज के तौर पर लोग फिल्म देखते हैं आई बिलीव दैट दे आइडेंटिफाई व्हाट दे वांट टू सी एंड व्हाट दे डोंट वांट टू सी मतलब इतने सारे प्रोमोज आते हैं इसका मतलब ये नहीं कि लोग फिल्में वो जाकर देखेंगे आई थिंक इफ अ प्रोमो इज एक्साइटिंग इनफ देन पीपल विल वॉच द फिल्म और हम ये मानते हैं और ये समझते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि हमारा जो प्रोमो है इट इज़ एक्साइटिंग इनफ फॉर पीपल टू वॉच द फिल्म क्योंकि हम लोगों ने बहुत मेहनत से एक्चुअली ये फिल्म बनाई है ऐसा लग रहा है कि ये एक अडल्ट कॉमेडी है ये वो सब पूरा जो आप सवाल कर रहे हैं लेकिन इट इज़ अ रियली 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 फनी फिल्म एंड आई थिंक ट्रेलर देखने के बाद शायद लोगों को पसंद आ रहा है बोला कि इसमें डेफिनेटली कुछ ऐसा है जो हमें देखना चाहिए आप जब आपको ये फिल्म कहानी सुनाई गई जब बताया गया इसके बारे में तो आपने ये इसकी स्क्रिप्ट डिस्कस की थी अपने फैमिली में अपने फ्रेंड्स से कि मैं ऐसे करना कुछ नहीं मैंने कुछ ऐसा डिस्कस नहीं किया था क्योंकि मेरे फैमिली और फ्रेंड्स वगैरह मुझे बहुत ट्रस्ट करते हैं हालांकि मैंने अपनी वाइफ से डिस्कस किया था एंड शी वॉज वेरी सपोर्टिव एंड वेरी इनकरेजिंग एंड शी वॉज लाइक वेरी पॉजिटिव अबाउट ये हमारे लिए नया जॉनर नहीं है ये हम मजे में खिलाड़ी हैं इस जॉनर के तो आप शायद नए हो इस फील्ड में लेकिन हमने मतलब 2-2.5 फिल्में करके आए हैं हम तो ये हम हमारे हमारे रोज का काम है एंड वर्क इज वर्क या व्हाटएवर जॉनर यू डू यू हैव टू गिव योर बेस्ट शॉट एंड जस्ट टेक इट एज वर्क क्या पार्ट वन और पार्ट टू थोड़ा भी अच्छी हुई है क्या से इसमें नया देखने मिलेगा एज इट इज द फर्स्ट पॉन कॉम तो इट्स नॉट आई मीन जैसे कि आप लोगों को लग रहा है कि ये पॉर्न फिल्म ऐसा नहीं है लेकिन पॉर्न इंडस्ट्री से रिलेटेड कहानी है थोड़ी और इट्स वेरी क्यूट नॉटी रॉन्ची crazy yeah so it goes to another level definitely nayi baat ye hai ki matlab novelty hai subject is new and three times wilder three times crazier three times naughtier and there are lots of people beautiful people in the film like Gohar Khan so you'll have so much more masala yeah Tushar the show you did there were one song or yes I'm just in a special appearance in the song is called Jawani Le Dubi jise aapne suna and कनिका कपूर ने गाया है सो ऑब्वियसली इसका एक मज़ा ही और है इन दो अमेजिंग कूल लड़कों के साथ मैंने गाना किया है सो या इट्स गोना बी अ गुड सॉन्ग एंड होपफुली इंशाल्लाह अ बिग सॉन्ग ओके गौर जब आपने सुना ये पॉर्न कॉम मूवी का टाइटल तो भाई आपको कैसा लगा ये सुन के एक्चुअली मुझे तो ये सारा इनका डिस्कवरी अभी जब मैंने ट्रेलर देखा तब मुझे पता चला लेकिन आई वाज जस्ट अभी भी थोड़ी शॉक हां मैं थोड़ी शॉक में थोड़ा रजिस्टर होने में टाइम जा रहा है
तुषार पार्ट वन में रितेश थे, इस सीक्वल में आपने क्यों नहीं लिया उनको, क्या प्रॉब्लम था? कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आई थिंक रितेश, आई डोंट नो, आई मीन ये तो प्रोडक्शन हाउस डिसाइड आपको बताएगा क्या हुआ, डेट्स थे क्या, व्हाटएवर, लेकिन ये एक नई फिल्म है, उसी फ्रेंचाइज की नई फिल्म है, कहानी कनेक्टेड नहीं है पहले दो पार्ट से, सो इट वाज अ न्यू एक्सपीरियंस, इट वाज अ न्यू बिगिनिंग ऑफ अ पॉन कॉम, क्या कुल गोज टू द पॉन कॉम लेवल, इट्स लाइक यू हैव एवेंजर्स एंड यू हैव more and more people coming into Avengers and all these kind of movies. I think India is also coming of age with that kind of stuff, and let's just stick to what we have right now. Thank you, man. Thank you. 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 Thank you.